दोस्तों आज हम खेलेंगे। और मुन्ना तू पक्का हारेगा फिर। ओए गीसे लोग तेरे साथ डरता नहीं हूँ मैं। लिपट रहे थे मुन्ना, तू ही कब से कम आ सकता था ना भैया, क्यों नहीं आ सकते थे? ओए बाप रे मजा आ गया ना। एक पॉइंट जीत के क्या फायदा हुआ? अब अगला राउंड बाप रे बाप, रैंडम कैसे जीत गया? ओए बाप रे, पता नहीं चल रहा हमें रैंडम कैसे जीत गया। वही गीसे उसने टक्कर मारी, फिर किसी ने टक्कर मारी, उसके बाद आ गया। बाप रे बाप। करके तो भैया फिर राउंड लगाएंगे, हम फिर जीतेंगे। और ठीक है, हम फिर राउंड लगाना चाहते हैं। और ठीक है,
लग रहा है कि मेहनत करके आए, और हम मेहनत करके आए हैं तुम लोग भैया। ये लोग झूठ बोलेंगे। तब भी हम जीत जाते हैं। और भैया जीत गए। अब बोलो। ओए बाप रे, एक राउंड जीतने में क्या हो गया? अभी एक और राउंड बाकी है। हाँ यार, बाकी भी सही है भैया। तब तक मैं यहाँ पर एक रेड करता हूँ, क्या बोलते हैं उसको, भूल गया। इकट्ठा था ना उसका नाम, तो ये नहीं, हम कोई भी नहीं जीता। बाप रे बाप, ये कौन सी लगती हमारे तो। वो टपक गया भैया। अब मुझे लगता है वो एक जगह में हक दिया उसने। हाँ हाँ मम्मी।